हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है केतुल जोशी और मैं 9th स्टैंडर्ड में पढ़ता हूँ। मेरे स्कूल का नाम जवाहर नवोदय विद्यालय लड़वा डिस्ट्रिक्ट पाटन है और मेरी इंग्लिश टीचर का नाम तरुणा परमार है। तो आज हम सीखने वाले हैं बॉन्ड ऑफ लव, जिसके राइटर है केनेथ एंडरसन। सो लेट्स बिगिन। तो होता है कि हमारे जो ऑथर है वो अपने शहर बेंगलुरु से मनाली की तरफ जा रहे थे। वहाँ आसपास बहुत सारे गन्ने के खेत थे और वहाँ पर पिग का शिकार करने के लिए मशहूर था, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे पिग थे और यहाँ इस जगह पर कई सारे लोग शिकार करने आते थे। इसलिए लेखक और उनकी टीम वहाँ पर शिकार करने लगी। तभी उन्हें वहाँ पर एक भालू दिखा जो अच्छी हालत में नहीं था और वो उस पर देखकर लेखक को बहुत दया आई और उन्होंने अपनी गन नीचे कर दी। पर उन्होंने जब आसपास अपने मित्रों को देखा तो वो उनकी तरफ गुस्से से देख रहे थे, जिसकी वजह से ना चाहते हुए भी लेखक ने उसे शूट कर दिया और वो शूट करते हुए नीचे गिर गया। और जब वहाँ जाकर उन्होंने देखा तो बाजू में एक बेबी बियर था और वो बेबी बियर बहुत ही डर गया और रो रहा था और उन्हें देखकर वो वहाँ से चला गया। लेखक और उनकी पूरी टीम को उसे देखकर बहुत ही दया आई और वो उस बियर को खोजने में लग गए। और वो बेबी बियर उन्हें एक गन्ने के खेत के पीछे एक जगह पर मिला। उन्होंने उस बेबी बियर को उठा लिया और वहाँ पर वो ऑथर ने निश्चय किया कि वो अब उस बेबी बियर को उसकी पत्नी को गिफ्ट कर देंगे। घर जाने के बाद उसे अपनी पत्नी दे दिया, जिसके बाद उसकी पत्नी और पूरा परिवार बहुत ही खुश हो गया और उन्होंने उसका नाम ब्रूनो रख दिया। इसके बाद उसका पूरा परिवार ब्रूनो की बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखने लगा और उसे बहुत सारे काम सिखाने लगा और ब्रूनो भी उनके साथ रहने लगा। ब्रूनो धीरे धीरे इंसान के जैसे दूध भी पीने लगा और कई सारे जंक फूड और केक भी खाने लगा। और एक बार पर ऐसा हुआ जिसे ऑथर कभी भूल नहीं पाए। उनकी एक छोटी सी लाइब्रेरी थी और वहाँ चूहे बहुत बढ़ गए थे, जिसकी वजह से उन्होंने बेरियम कार्बोनेट वहाँ पर उन्हें मारने के लिए रखा, क्योंकि ये एक प्रकार का जहर होता है जो चूहों को मार देता है। या जहाँ पर ब्रूनो वहाँ पर सब कुछ खा रहा था, जैसे उसने उस बेरियम कार्बोनेट को देखा वो उसने उसे खा लिया, जिसकी वजह से थोड़ी देर में वो चलने नहीं लगा और नीचे गिर गया, जिसे देखकर ऑथर ने उसे डॉक्टर के यहाँ ले गए। डॉक्टर ने उसे देखा और उन्होंने देखा कि वो चल भी नहीं पा रहा था और अपने हाथ भी नहीं हिला पा रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने बोरियम कार्बोनेट का एक एंटीडोट दिया। पर 10 मिनट तक वो वैसा ही हाल रहा, जिसकी वजह से उन्होंने फिर से बेरियम कार्बोनेट का एक और एंटीडोट दिया, जिसकी वजह से थोड़ी देर में ब्रूनो फिर से खड़ा हो गया और वो थोड़ी देर में सब कुछ खाने पीने लगा और वो उसे अपने घर ले गए और उसकी पत्नी ने उसका नाम बाबा रख दिया, जिसका मतलब छोटा बच्चा होता है। और ब्रूनो बहुत ही बड़ा हो गया था, जिसकी वजह से वहाँ पर रह रहे छोटे छोटे बच्चे उससे बहुत ही डर रहे थे। इसकी चिंता ऑथर और उसकी पत्नी को बहुत ही हो रही थी और थोड़ी देर बाद उनके कई रिश्तेदारों ने उन्हें कहा कि अब तुम्हें इसे जू में रख देना चाहिए और उसकी पत्नी इससे बहुत ही निराश हो गई और लेखक को भी ना चाहते हुए उसे ले जाना पड़ा और उन्होंने उसे एक जू में रख दिया। वापस जाते हुए बाबा की आंखों में बहुत ही आंसू हो रहे थे और उसे बहुत ही दुख होने लगा। पर थोड़े दिनों बाद उसकी पत्नी को बाबा की बहुत ही याद आ रही थी, जिसकी वजह से उसने अपने पति से कहा कि हमें वहाँ जाना है और वो उसे लेकर जू में गए। वहाँ जाते ही बाबा ने उसे गले लगा लिया और ऑथर की पत्नी वहाँ जाकर उसके गले मिली और उसे बहुत सारा खाना खिलाया और अपने हाथों से भी खाना खिलाया। पर जब बाहर जाने की बारी आई तो वो उसे गले मिलकर रोने लगे, जिसे देखकर वहाँ पर काम कर रहे बहुत सारे लोग भी रोने लगे। और ऑथर ने उनसे पूछा कि क्या हम अब बाबा को घर नहीं वापस ले जा सकते। उन्होंने कहा नहीं, अगर तुम्हें ले जाना है तो हमारे बड़े साहब जो अभी बेंगलुरु में है वहाँ पर तुम्हें जाना पड़ेगा। लेखक सहमत हुए और वो बेंगलुरु की तरफ जाने लगे और वहाँ पर उन्होंने सब कुछ कह दिया उस बड़े साहब को और बड़े साहब ने हाँ कहा, जिसके बाद वो बाबा को लेकर घर गए। घर में सभी लोग ने बहुत खुश हो गए और उन्होंने बाबा को बहुत सारा खाना खिलाया और बहुत देखभाल रखी और ऑथर ने उसके लिए एक अलग ही जगह बनाई जहाँ पर अब वो रहने लगा। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारी ये कहानी होती है ख़त्म और
लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय।